हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल राइट इन्फो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं सिस्का के 4-वे पावर स्ट्रिप की, जो कि बहुत ही कमाल का है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरीके की कुछ पैकिंग आती है इसकी, और यहाँ पे कुछ फीचर्स मेंशन है इसके। सर्च एंड स्पाइक प्रोटेक्शन, 2 मीटर की कॉर्ड है फ्रेंड इसमें। जनरली बाकी के मल्टीप्लग्स में नहीं मिलती है इतने लॉन्ग कॉर्ड, और यूनिवर्सल सॉकेट है। और सबसे अच्छी बात ये होने वाली है कि 1 ईयर वारंटी के साथ फ्रेंड्स ये आता है। और फ्रेंड्स, अगर इसके बैक की बात करें तो यहाँ पे कंपैटिबल विथ मल्टीप्लग्स लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं यूरोप का सॉकेट है, स्पेन, स्विट्ज़रलैंड का, चाइना का, इंडिया का ये लास्ट में सॉकेट दिया हुआ है, और इधर यूके। मतलब ऑलमोस्ट जितने टाइप्स के कनेक्टर्स होते हैं उसमें ये इसको सपोर्ट करता है। और यहाँ पे इसका सर्ज प्रोटेक्शन का ग्राफ बना हुआ है, कैसे ये पावर को कंट्रोल कर सकता है। और यहाँ एप्लीकेशंस के बारे में लिखा हुआ है, क्या क्या आप इससे चला सकते हैं। होम एप्लियंसेस, कंप्यूटर, लैपटॉप्स, और प्रीसियस इंस्ट्रूमेंट्स, टीवी, डीवीडी प्लेयर्स, सेंसिटिव इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट। और यहाँ पे मॉडल नंबर, पावर इसकी लिखी हुई है, 1500 मिली एम्पियर्स है इसकी पावर। वोल्टेज है, और करंट जो है फ्रेंड 6 एम्पियर तक ये सपोर्ट करता है। डायमेंशन इसका फ्रेंड 300x75x25 है। और जो इस पर MRP दिया हुआ है वो 470 का है, जबकि ये मैंने लगभग 330 का लिया है फ्लिपकार्ट से। इसका प्रोडक्ट लिंक मैं आपको दे दूंगा। और इसके बाद सेफ्टी इंस्ट्रक्शन कुछ दिए हुए हैं जिसे आप पढ़ सकते हैं यहाँ पे। और इसको आप डायरेक्ट सिस्का LED लाइट्स की वेबसाइट से भी परचेज कर सकते हैं। और फ्रेंड, मैन्युफैक्चरिंग एकदम लेटेस्ट है, सितंबर 2020 की। चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। लेकिन अनबॉक्सिंग से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक बटन ज़रूर प्रेस करें। तो फ्रेंड्स, अनबॉक्सिंग के बाद कुछ ऐसा दिखता है ये। और इसकी कॉर्ड लेंथ जो कि 2 मीटर लिखा हुआ था बॉक्स के ऊपर, आप देख सकते हैं इसकी लेंथ। और फ्रेंड्स, जो पर्सनली मैं इसकी क्वालिटी फील कर रहा हूँ वो बहुत अच्छी है। और इसमें जो सबसे अच्छी चीज़ मुझे लगी, आप देख सकते हैं दोनों प्लग्स के बीच में काफ़ी डिस्टेंस दिया हुआ है। इससे क्या होता है, कभी हम मान लीजिए कोई एडॉप्टर या 2 चार्जर लगाते हैं एक साथ, तो वो नहीं लग पाते हैं। जैसा कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये फ्रेंड्स मेरे पास माइक्रोटेक का भी है मल्टीप्लग। देख सकते हैं आप ये कितना मतलब पतला है, और दोनों सॉकेट्स के बीच में कितना कम गैप दिया हुआ है। इससे क्या होता है कि जनरली जब हम बड़े अडॉप्टर्स लगाते हैं तो इस मल्टीप्लग में प्रॉब्लम होती है। इसीलिए मैंने सिस्का का परचेज़ किया है। और आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी, आप देख सकते हैं कितनी अच्छी है। तो चलिए मैं एक बार इसे आपको कनेक्ट करके दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे पावर से कनेक्ट कर दिया है, और ये देख सकते आप क्लिक साउंड सुन सकते हैं इसका। बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, और मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर आप कभी भी लें तो इस प्रोडक्ट का आप ले सकते हैं, क्योंकि क्वालिटी से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है इसमें। और अगर बैक की बात करें तो इसे यहाँ पे कहीं हुक करने के लिए दिया गया है, और ये इसका फ्यूज़ दिया हुआ है। ओके फ्रेंड्स, तो यही था इस वीडियो में। प्लीज़ वीडियो ज़रूर लाइक करें, और इस प्रोडक्ट का परचेज लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।